हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। तो दोस्तों, अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं और स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते वक्त उसमें जो आवाज़ है, जो साउंड है, वह रिकॉर्ड नहीं होता है, तो दोस्तों कैसे आप अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में जानेंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर एक सेटिंग होती है, वह सेटिंग आपको ऑन करनी होती है, उसी के बाद आपकी जो वीडियो है उसके साथ जो साउंड है वह रिकॉर्ड होता है। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही वीडियोज़ मैं आप सभी के लिए लेकर आता रहता हूँ। देखिए दोस्तों, अपनी प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए आप सभी क्या करेंगे, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर इस तरह से जो है नीचे इस तरह से स्क्रॉल करना है यहाँ पर। और जैसे कि आप सभी देखेंगे कि यहाँ पर ये स्क्रीन रिकॉर्डर आपको देखने के लिए यहाँ पर इस तरह से मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप सभी देखेंगे, यहाँ पर ये स्क्रीन रिकॉर्डर आपको दिखेगा साइड में। दोस्तों आप सभी इस पर इस तरह से लॉन्ग प्रेस कर देंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर इस तरह से लॉन्ग प्रेस करने के बाद आप सभी के सामने इस तरह से यह इंटरफेस आएगा। अब देखिए यहाँ पर जैसे कि आप सभी देखेंगे कि यहाँ पर कुछ सेटिंग्स मैंने करी हुई है। सबसे पहले आप सभी यहाँ पर देखेंगे पिक्चर क्वालिटी आपको देखने मिलेगी। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे मैंने पिक्चर क्वालिटी हाई कर रखी है, तो यहाँ पर आपकी मर्ज़ी है, यह आप चेंज कर सकते हैं। वैसे हमेशा हाई ही रहने देना, जो कि आपके फ़ोन के अकॉर्डिंग यहाँ पर वह आपकी क्वालिटी यहाँ पर जो है इन्हेंस हो जाती है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जब आप इसको जो है रिकॉर्ड करने जाते हैं, इस तरह से यहाँ पर क्लिक करके जो आप रिकॉर्ड करते हो इसको, तो आवाज़ इसलिए नहीं आती है क्योंकि यहाँ पर आप सभी के सामने एक यह देखने मिलेगा, इसमें लिखा है रिकॉर्ड साउंड। दोस्तों आप सभी इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए आपके सामने कुछ यहाँ पर ऑप्शंस जो है देखने मिल जाते हैं, जिसमें कि यहाँ पर आपको देखने मिलेगा सिस्टम ऑडियो, माइक्रोफोन ऑडियो, सिस्टम ऑडियो एंड माइक्रोफोन साउंड। अब देखिए दोस्तों, इनका मतलब क्या है। अगर आप सिस्टम ऑडियो कर देंगे तो इसका मतलब कि जब आप रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपके फ़ोन के अंदर अगर मान लीजिए कोई वीडियो चल रही होगी, या फिर कोई जैसे कि आप क्लिक करते हैं तो आवाज़ आती है, कोई टाइपिंग करते हैं तो आवाज़ आती है, तो इस तरह की जो आवाज़ें होती हैं वह सिस्टम ऑडियो में आती हैं। उसके बाद जो माइक्रोफ़ोन ऑडियो रहती है, माइक्रोफ़ोन ऑडियो वह रहती है जैसे कि आप रिकॉर्डिंग करते वक्त बात कर रहे हैं, तो वह आपकी माइक्रोफ़ोन ऑडियो में आ जाती है। लेकिन दोस्तों, अगर आपने इनमें से या फिर इसे कर रखा है या फिर इसे कर रखा है, तो एक बार में एक ही की यहाँ पर रिकॉर्डिंग होती है। और दोस्तों यहाँ पर इस वजह से आपको जो है आवाज़ नहीं आ रही। और दोस्तों यहाँ पर करने के लिए आप सभी क्या करेंगे, सिस्टम ऑडियो एंड माइक्रोफोन साउंड। दोस्तों मैंने यह कर रखा है और आप भी यही करेंगे। इससे क्या होगा कि अगर यहाँ पर सिस्टम के अंदर कोई आवाज़ होगी, यानी कि जो साउंड है वह भी रिकॉर्ड करेगा, और बाहर से अगर आप कोई आवाज़ करोगे तो वह भी इसमें रिकॉर्ड होंगी। इस तरह से यहाँ पर दोनों ही रिकॉर्डिंग, जो साउंड की रिकॉर्डिंग है, होती है इस तरीके से। आई होप दोस्तों आप सभी को जो है वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। थैंक यू, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, और इस तरह से आप जो है अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं।